दोस्तों आज हम बात करेंगे ट्रेन को चालू करने के लिए क्या चाबी का इस्तेमाल करते हैं या फिर कोई और तरीका होता है, इसके पीछे की क्या वजह है जानेंगे आज के वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो तब तक आप अपने सुंदर हाथों से प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और शेयर करना ना भूले। धन्यवाद। दोस्तों बात करके ट्रेन किस चीज से स्टार्ट होती है, तो दोस्तों डीजल इंजन ट्रेन को चालू करने के लिए किसी भी तरह की चाबी की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन इसे रोकते समय अलग से हैंडल लगाते हैं, इसे चाबी भी कह सकते हैं। इसके बगैर ट्रेन को गति देना मुश्किल है। इसके अलावा कुछ ट्रेन इंजन को चालू करने के लिए लीवर या हैंडल की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों ट्रेन कोई किसी चाबी से स्टार्ट नहीं होती है, बल्कि उसे हैंडल या लीवर से स्टार्ट किया जाता है। दोस्तों अगर आपको ये पहले से पता था तो प्लीज कमेंट में जरूर बताइए। आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।